जैसे फॉर एग्जांपल ट्रांजिएंट से प्रोटेक्शन करने के लिए जो है आप तीन मेथड लगा सकते हो, जैसे लो वोल्टेज, मॉडरेट वोल्टेज या हाई वोल्टेज। यानी अगर आपको लो वोल्टेज से प्रोटेक्शन करनी ही हो, यानी आपको पता है कि जो वोल्टेज आनी है वो कम आनी है, तो उससे आपको प्रोटेक्शन करनी है, तो आप जो है सिंपल दो डायोड जो कि उल्टे लगे हैं पैरेलल में, उनको यूज़ करते हैं। तो इसलिए जब भी आपके पास वोल्टेज जो है इन दो एंड्स के बीच में 0.7 से कम रहेगी, तो आपके पास जो है दोनों के दोनों डायोड जो हैं, मतलब एक डायोड में से फॉरवर्ड बाइस रहेगा, एक रिवर्स बाइस रहेगा, तो आपका सर्किट जो है बिल्कुल सही काम करेगा। लेकिन अगर वोल्टेज जो है आपके पास 0.7 से ज़्यादा हो जाए, तो 0.7 से ज़्यादा हो जाए तो आपके पास जो है उनमें से कोई एक डायोड जो है आपके पास में फॉरवर्ड बाइस में चला जाएगा, और जो है जो क्योंकि 0.7 से ज़्यादा है तो दूसरा डायोड जो है अभी नेचुरली है ब्रेकडाउन वोल्टेज तो उसकी बहुत ज़्यादा है, तो वो रिवर्स में ही रहेगा, वो काम नहीं करेगा, मतलब कि ठीक है। यानी कभी कभी भी वोल्टेज किसी भी डायोड के अक्रॉस जो है 0.7 से ज़्यादा नहीं हो सकती। यानी किसी भी कंडीशन में जो वोल्टेज है, क्योंकि ऑन वोल्टेज किसी भी डायोड की 0.7 होती है, तो वोल्टेज जब भी 0.7 से ज़्यादा आएगी तो डायोड के अक्रॉस जो वोल्टेज है वो 0.7 ही रहेगी। अगर वो नेगेटिव आएगी तो जो दूसरा पैरेलल में डायोड लगा है तो वो आपके पास फॉरवर्ड बाइस हो जाएगा, अदरवाइज आपके पास दूसरे वाला डायोड फॉरवर्ड बाइस हो जाएगा। और फॉरवर्ड बाइस में कभी भी वोल्टेज 0.7 से ज़्यादा नहीं होती, तो इस कारण से वोल्टेज चाहे ज़्यादा भी आ जाए 0.7 से, तब भी ये सर्किट जो है प्रोटेक्टेड रहेगा। यानी आपकी मशीन को जो यहाँ से सिग्नल जाएगा वो 0.7 से ज़्यादा कभी नहीं जा सकता। तो इसलिए आपकी मशीन जो है वोल्टेज से, लो वोल्टेज से प्रोटेक्टेड रहेगी। लेकिन यहाँ पे लो वोल्टेज से प्रोटेक्टेड रहेगी मीन्स कि अगर 10, 15, 20 वोल्टेज आ जाए तो उससे आप इस तरह की प्रोटेक्शन कर सकते हो। दूसरा है मॉडरेट वोल्टेज से अगर आपको प्रोटेक्ट करना हो, तो मॉडरेट वोल्टेज से अगर आपको प्रोटेक्ट करना हो तो आप दो जेनर डायोड बिल्कुल उल्टे एक दूसरे का उल्टे जो है सीरीज में लगा सकते हैं। उससे क्या होगा कि जब आप बाहर से कोई वोल्टेज आएगी, लेट से आपने दोनों जेनर डायोड जो है लेट से 25 वोल्ट के लगाए तो इसलिए जब 25 वोल्ट से वोल्टेज कम होगी तो दोनों में से एक डायोड फॉरवर्ड बाइस होगा, दूसरे वाला आपके पास जो है रिवर्स बाइस होगा। तो इसलिए जो है अगर वोल्टेज जो है 25 वोल्ट से ज़्यादा आएगी तो आपके पास जो है एक डायोड जो है दोनों में से जो है एक तरह से ब्रेक डाउन हो जाएगा, रिवर्स बाइस में जो है उसका ब्रेक डाउन हो जाएगा, दूसरे वाला फॉरवर्ड बाइस रहेगा। यानी कहने का मतलब ये है कि अगर हाई वोल्टेज भी आपके पास आ जाएगी तो उनमें से एक जो भी डायोड रिवर्स बाइस्ड होगा उसका ब्रेक डाउन हो जाएगा और वो जो है वोल्टेज को कांस्टेंट कर देगा। यानी कि अगर 25 से ज़्यादा आई तो 25 वोल्ट पे कांस्टेंट कर देगा, यानी कभी भी आपको 25 वोल्ट से ज़्यादा आउटपुट नहीं मिलेगी। अगर 35 वोल्ट का लगाया है तो 35 वोल्ट से ज़्यादा नहीं मिलेगी। यानी कहने का मतलब क्या है कि आप मॉडरेट रेंज में जो वोल्टेज है उससे प्रोटेक्ट कर सकते हो अपने सर्किट को, और वो एक पर्टिकुलर रेंज से ज़्यादा इनपुट जो है कभी भी आपकी मशीन की तरफ नहीं जाएगी अगर आप इस तरह का सर्किट यूज़ करते हो। तो ऐसे ही आप हाई वोल्टेज से ही प्रोटेक्ट कर सकते हो, लेकिन उसके लिए क्या किया जाता है, एक गैस डिस्चार्ज ट्यूब यूज़ करते हैं जिसमें जो दो इलेक्ट्रोड्स हैं और बीच में गैस भरी हुई होती है। तो जब भी हाई वोल्टेज आएगी तो हाई वोल्टेज आने के कारण क्या होगा कि ये जो गैस है आयनाइज हो जाती है और हैवी करंट इसमें से चलने लगता है, और जब हैवी करंट चलता है तो रेजिस्टेंस डिक्रीज हो जाती है, जिसके कारण जो है यहाँ से यहाँ तक की वोल्टेज डिक्रीज कर जाती है। यानी जो मशीन को आगे जो मशीन लगी है इसके पैरेलल में उसको जो वोल्टेज जाएगी वो कम जाएगी और वो प्रोटेक्टेड रहेगी आपके पास इस हैवी वोल्टेज से। तो इसलिए हमने तीन तरह से देखा कि मशीन को कैसे प्रोटेक्ट कर सकते हैं हम। लो वोल्टेज से प्रोटेक्ट करना हो तो दो पैरेलल में जो है आप सिंपल डायोड लगा दीजिए, अगर मॉडरेट से करना हो तो सीरीज में आप दो जेनर डायोड लगा दीजिए, और अगर हाई वोल्टेज से प्रोटेक्ट करना है तो आप एक जो है गैस डिस्चार्ज ट्यूब भी यूज़ कर सकते हैं। तो ऐसे ही एक और प्रॉब्लम जो मशीन में आ सकती है वो है इंटरफ्रेंस जो है फ्रॉम द एक्सटर्नल ट्रांजिएंट्स। तो यानी जो आपके पास आपकी बॉडी है, क्योंकि वो भी तो एक कंडक्टिंग बॉडी रहती है, उसकी भी कुछ ना कुछ थोड़ी रेजिस्टेंस होती है
जिसके कारण जो है एक्सटर्नल जो आपके पास आसपास सोर्सेज हैं उनसे आपकी बॉडी की तरफ एक करंट चल सकता है, यानी कि या पास में कोई लाइंस जा रही हैं उनके कारण तो आपकी बॉडी में से करंट चलेगा, वो डिस्टर्बिंग करंट होता है। वो आपको जो आपके इलेक्ट्रोड्स हैं उसकी तरफ जाके आपकी मशीन में डिस्टर्बेंस पैदा करता है। तो ये जो करंट बाहर से आपकी बॉडी में आया है इसको कम करने का, रिड्यूस करने का एक अच्छा तरीका एक है, यानी एक एडेप्टिव एम्पलीफायर आप लगा सकते हैं, जिसको कि हम कहेंगे कि राइट लेग ड्राइवर, यानी कि हम जो है इस एम्पलीफायर को जोड़ देते हैं राइट लेग से। तो जब भी बाहर से जितना करंट बाहर से आता है तो ये एम्पलीफायर जो है क्या करता है, उसका उतना ही नेगेटिव करंट जो है ये ऊपर की ओर अप्लाई करता है, यानी कि जितना बाहर से करंट है उतना ही करंट बाहर की ओर यानी कि बॉडी में ऊपर की ओर रिवर्स डायरेक्शन में अप्लाई कर दिया जाता है, जिससे कि दोनों का जो समेशन है वो जीरो हो जाता है और आपको कोई भी डिस्टर्बेंस जो है अपने सर्किट में नज़र नहीं आती। तो ऐसे ही हम जो है इंटरफ्रेंस को भी रिड्यूस कर सकते हैं, जो कि आपकी बॉडी पिकअप करती है बाहर के सोर्सेस के कारण। तो एक और इम्पोर्टेंट इसमें बात है कि आप हार्ट साउंड्स को भी सुन के ये अंदाज़ा लगा सकते हो कि आपके हार्ट में क्या चल रहा है और कोई इसमें प्रॉब्लम तो नहीं है। तो जैसे अगर आप ब्रॉडली डिवाइड करें तो जो हमें साउंड्स सुनाई देती हैं हार्ट में तो वो 4 प्रकार की होती हैं, S1, S2, S3 और S4। जो S1 साउंड है ये क्लोजिंग ऑफ मिट्रल, जिसको इसका साउंड का नाम M1, और ट्राइकस्पिड वाल्व यानी जिस साउंड जो पैदा होगी उसको T1 कहते हैं। यानी कि जो S1 है वो 2 कारणों से पैदा होती है, एक तो मिट्रल वाल्व के क्लोज होने के कारण और दूसरा ट्राइकस्पिड वाल्व के क्लोज होने के कारण। जो ट्राइकस्पिड वाल्व है ये आपके पास जो है राइट साइड में वेंट्रिकल और जो है एट्रियम के बीच में यहाँ पे लगा होता है, और जो मिट्रल वाल्व है तो वो दूसरी साइड में यानी कि लेफ्ट साइड में एट्रियम और वेंट्रिकल के बीच में यहाँ लगा होता है। तो जब भी ये दोनों के दोनों वाल्व, वैसे तो लगभग ये सेम टाइम पे क्लोज होते हैं, तो लेकिन कभी कभी थोड़ा ये आगे पीछे हो सकते हैं, तो डिफरेंस देख के भी हम अंदाज़ा लगा सकते हैं कि प्रॉब्लम क्या हुई है। तो इसलिए जब ये क्लोज होते हैं तो अचानक जो है ब्लड फ्लो रुक जाता है, यानी कि जो ब्लड जो है ऊपर एट्रियम से वेंट्रिकल की तरफ जाएगा, मान लिया राइट एट्रियम से राइट वेंट्रिकल की तरफ जाएगा, तो वो ब्लड फ्लो जो है अचानक रुकता है, जिसके कारण यानी डिसिलरेशन पैदा होता है, ब्लड में डिसिलरेशन पैदा होता है, यानी उसकी स्पीड घटती है एकदम अचानक, तो एकदम आवाज़ आती है वहाँ पे, तो जिसके कारण जो है आपके पास जो साउंड पैदा होती है तो उसको हम S1 साउंड कहते हैं। और ये देखा गया है कि जो इसके क्लोज होने के कारण, यानी कि जो आपके पास जो है M1 यानी कि मिट्रल वाल्व के क्लोज होने के कारण जो साउंड पैदा होती है वो थोड़ा ज़्यादा तेज़ होती है एज कम्पेयर टू जो साउंड जो है ट्राइकस्पिड वाल्व के कारण पैदा होती है। क्यों? क्योंकि जो आपके पास मिट्रल वाल्व है इसके इस तरफ में यानी कि लेफ्ट जो आपके पास सेक्शन है हार्ट का उसमें ज़्यादा प्रेशर रहता है, तो इसके कारण नेचुरली है साउंड की इंटेंसिटी भी वहाँ पे ज़्यादा रहती है। तो ऐसे ही जो S2 साउंड है वो पैदा होती है क्लोजर ऑफ आयोर्टिक या पल्मोनिक वाल्व, यानी कि आयोर्टिक या पल्मोनिक वाल्व के क्लोज होने के कारण ये पैदा होती है। तो आपको पता है कि जो आयोर्टिक वाल्व है तो ये जो है आपके पास जिधर से आपके पास जो ब्लड है जो ब्लड है वो बॉडी से आपके पास जो है आपके एट्रियम में आता है। तो और ऐसे ही जो है आपके पास जो लंग्स है, जो लंग्स की तरफ का वाल्व है उसको पल्मोनिक वाल्व कहते हैं, यानी कि P2 वाल्व लंग्स की तरफ का होगा। तो ये जब वाल्व क्लोज होते हैं तो उसके कारण जो साउंड पैदा होती है वो S2 है। तो इसमें भी जो आपके पास जो है आयोर्टिक
वाल्व के क्लोज होने के कारण जो साउंड पैदा होती है A2, उसका एम्पलीट्यूड ज़्यादा होता है एज कंपेयर टू जो P2 साउंड पल्मोनिक वाल्व के क्लोज होने के कारण पैदा होती है। कारण वही है कि प्रेशर जो है आपके पास में हमेशा जो लेफ़्ट साइड में है वो ज़्यादा रहता है एज कंपेयर टू आपके पास राइट साइड। तो ऐसे ही थर्ड साउंड है S3, जिसको कई बार वेंट्रिकुलर गैलप भी कहा जाता है, जो कि मिट्रल वाल्व के ओपन होने के कारण पैदा होती है। तो ब्लड स्ट्राइकिंग और इसके कारण क्या होता है, जैसे ही वो वाल्व जो है खुलता है यानी ओपन होता है मिट्रल वाल्व, तो उस टाइम जो है ब्लड ऊपर से यानी कि एट्रियम से वो वेंट्री की तरफ अचानक गिरना स्टार्ट हो जाता है, तो जिसके कारण एक आवाज़ आती है जिसको S3 कहते हैं। तो ऐसे ही जो आपके पास S4 है उसको हम एट्रियल गैलप भी बोलते हैं, जो कि एट्रिया के कॉन्ट्रैक्ट होने के कारण पैदा होती है। एट्रिया कॉन्ट्रैक्ट टू फोर्स ब्लड इनटू द फील्ड LV। तो इसलिए जब एट्रिया कॉन्ट्रैक्ट होते हैं तो उस टाइम जो है आपके पास में जो ब्लड का मतलब कि एक तरह से जब आपके पास नीचे वाला सेक्शन भर जाता है तो उस टाइम भी अगर जो है ऊपर से ब्लड नीचे की ओर फ्लो करने की कोशिश करता है तो उस टाइम जो आवाज़ पैदा होती है वो S4 है, लेकिन ये इतनी ज़्यादा स्ट्रॉन्ग आवाज़ नहीं होती। तो इनको यहाँ दिखाया भी गया है कि ये किस किस सेक्शन में पैदा होते हैं। जैसे जो S1 है, S1 जो है लगभग जैसे ही QRS कम्प्लेक्स ख़त्म होती है तब पैदा होती है, और जो आपके पास S4 है तो जो S4 आवाज़ है तो वो लगभग जो है T जब ख़त्म होता है उसके बाद आती है, और S3 जो है आप देखोगे वहाँ पे आपको ECG में तो कोई एक्टिविटी ऐसे नज़र नहीं आती, लेकिन वो आपके पास जो है अगर आप उसको किसी माइक को लगा के या आप जो है स्टेथोस्कोप से सुनने की कोशिश करेंगे, बहुत बहुत लाइट आपको आवाज़ सुनाई दे सकती है, ठीक है। और जो S4 है वो QRS कम्प्लेक्स से जस्ट थोड़ा पहले नज़र आती है। तो ये थी आपके पास हर्ट साउंड्स, जिनको देख के कि कितनी वो स्ट्रॉन्ग हैं और उनकी जो सीक्वेंस है वो कैसे है, यानी कि कितने कितने गैप के बाद वो आती हैं, पैदा होती हैं, और साथ में क्या जो है जो S1 साउंड S2 साउंड वो स्प्लिट तो नहीं हुई हैं, क्योंकि वो जो है दो वाल्व के बंद या ओपन होने के कारण पैदा होती हैं। तो इस कारण से जो है उनमें जो दो इंडिपेंडेंट वाल्व हैं वो अलग अलग टाइम पे भी बंद हो सकते हैं या खुल सकते हैं। तो इस कारण से जो है हम देख सकते हैं इनकी साउंड्स को सुन के, उनके बीच में गैप देख के कि क्या प्रॉब्लम जो है हार्ट में चल रही है। तो इससे हार्ट साउंड्स से भी डायग्नोसिस की जा सकती है।